हेलो गाइस, आज हमारे पास है जियो का F320। इसका कनेक्टर प्रॉब्लम है। कनेक्टर चेंज करना है। इसका पीछे का पत्ता निकाल लेना है। हॉटवेयर मशीन को चालू करना है। एक कनेक्टर में पीछे सोल्डरिंग कर लेना जिससे कि कनेक्टर निकले ना बीच में एकदम। हॉटवेयर मशीन को 300 की हीट में रख के 4 की एयर रखना है और ये कनेक्टर निकल गया है। इसमें सोल्डरिंग कर लेना जिससे कनेक्टर दोबारा ना निकले। अच्छे से साफ कर लेना। पॉइंट को दोबारा सोल्डरिंग कर लेना जिससे कनेक्टर दोबारा ना निकले, और जो नया कनेक्टर आ रहा है उसको भी सोल्डरिंग कर लेना एक बार। हॉट एयर मशीन को 300 की इसमें नीचे से एयर देना है, और एयर देने से पहले ध्यान रखें कि माइक को एक पत्ते से ढक ले जिससे कि एयर उसके अंदर ना जाए, जिससे ख़राब होने की चांस है। तो मैंने इसको रख लिया हूँ। हॉट एयर गन को नीचे रखा हूँ और ऊपर से दबा देता हूँ थोड़ा सा, और ये लग चुका है। पॉइंट को सोल्डरिंग करना है चार्जिंग कनेक्टर के। अच्छे से बारीक से सोल्डरिंग कर ले। एक बार अच्छे से देख लें सोल्डरिंग बराबर हुई है कि नहीं। सोल्डरिंग हो गई है पूरी जगह। अब उसको वक्त इसको चेक करने का। मल्टीमीटर को 20 के इसमें रखें, चेक करिए, देखिए हो रहा है चार्ज बराबर। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।